वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और हम भी बढ़िया हैं। तो फ्रेंड्स, मैं तो बढ़िया हूँ लेकिन मेरा बच्चा अच्छा नहीं है। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और मेरा छोटा छुटकू है ना, जो छोटे वाले छुटकू की आँख में चोट लग गई है, आप लोग देख सकते हो। पीछे चलो बेटा, देखो इसकी आँख में ना पेन का जो रिफिल होती ना वो लग गई थी आज, और अंदर से लगता है जो पाइप होता है वो लग गया तो बहुत दर्द हो रहा है मेरे बच्चे को। तो अभी दवाई देखेंगे। और आज मैं आप लोगों के साथ में एक काऊ मिल्किंग का वीडियो शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैं सिर्फ आपको एक ही गाय का दूध दिखाऊंगी, क्योंकि हमारी दूसरी गाय प्रेग्नेंट है तो वो दूध नहीं देती है, और तीसरी गाय थोड़ा सा दिक्कत कर रही है, तो इसलिए मैं उसका भी नहीं दिखाऊंगी। तो मैं बस एक ही गाय का काऊ मिल्किंग आपके साथ में शेयर करूँगी। तो अभी हम फर्स्ट स्टेप करते हैं गाय को, बछिया को, जो हमारी गाय की बछिया, उसे गाय के पास में लाते हैं, फिर उसके बाद दूध निकालते हैं। आप देख सकते हैं इसकी आँख की सूज है। आओ चलो वो दिखाते हैं। बच्ची है, चलो चलो चलो। आज ये सारे नहाए थे ना। देखो थन पे लग गए, इसको थन दिख गए। चुप हो जा, तेरी आवाज़ भी रिकॉर्ड हो रही बिल्कुल अच्छी वीडियो आ रही है। फिर से सारे थन भी आ रहे हैं, थन भी आ रहे हैं और दूध भी आ रहा है। देखिए पागल तो नहीं हो गई तो? हैं? कौन? चलो भूख तो जी भी ले आऊंगे रात को एक बार जाके। सर उठा रहे मम्मा, सर आ रहा है। सर हटाओ, सर आ रहा है। उधर से करना, उधर से जाओ, कर से। हाँ
झाची चीनी तो मारी ही ना होगी शायद। चीनी तो सारी खत्म होगी मम्मी। भाई